हे गाइस, 2-3 दिन हो गए मुझे व्लॉग अपलोड करे हुए और कुछ लोग सोच रहे होंगे कि व्लॉग अपलोड क्यों नहीं कर रहा है। तो गाइस अभी एक्चुअली मेरे अभी एग्ज़ाम्स चल रहे क्लास 11 के और आज मेरा हिस्ट्री का एग्ज़ाम था। ज़्यादा अच्छा भी नहीं गया, ठीक ठाक गया। और परसों मेरा जियोग्राफी का एग्ज़ाम है। मेरी जियोग्राफी इतनी अच्छी नहीं है, इसलिए अभी थोड़ा ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा जियोग्राफी पे। पूरे साल तो मज़े किए, इसलिए अभी एंडिंग में थोड़ी मेहनत करनी पड़ रही है। कभी कभी ऐसे एग्ज़ाम्स या कुछ और मोमेंट्स होते हैं जो मुझे व्लॉग अपलोड करने नहीं देते हैं, लेकिन एग्ज़ाम्स के बाद मैं हर रोज़ अपलोड करूँगा और कोशिश करूँगा कुछ और नया कंटेंट लाऊँ। फ़िलहाल तो मैं जियोग्राफी पढ़ रहा हूँ। मिलते हैं अगले ब्लॉग में।